हवा बहुत ज़्यादा तेज़ है और बारिश। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम है आप सबको हमारे एक और नए व्लॉग में। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, सब खैरियत से होंगे। तो अभी हम जा रहे हैं मार्केट, वहाँ से लेवर लाने, बोले तो जगर, उर्दू में कश्मीरी में क्रहनमाज। अभी हम जा रहे हैं वही लाने, क्योंकि बशारत भाई बहुत दिनों से प्लान कर रहे थे, मन कर रहा है बंदे को वो खाने के लिए, तो जाना तो पड़ेगा। अभी लाते हैं हम वही। और अभी हम निकल गए हैं घर से इस वाली लोकेशन पर, और हम यहाँ पर व्लॉग इसलिए स्टार्ट करते हैं क्योंकि जब हम घर से निकलते हैं तो हम डायरेक्ट फिर यहीं पर मिलते हैं। और यहाँ पर व्यू भी एकदम मस्त है, मैं दिखाता हूँ आपको। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, और नीचे कमेंट में बताओ व्लॉग कैसा लगता है आपको। तो पहले आप व्यू देखो, तो देखो अब यहाँ का व्यू। तो हम लोग इसी एरिया में व्लॉग स्टार्ट करते हैं, और वहाँ पर जब हम निकलते हैं घर से तो वहीं पर मिलते हैं डायरेक्ट। तो जी, और हमें अच्छा नहीं लगता है जब हम एक ही बंदा व्लॉग स्टार्ट करता है, जब दो साथ में करते हैं तो अलग ही फीलिंग्स आती है। तो ये देखो व्यू फॉल कैसा है, ये देखो वाटरफॉल ऑफ द मस्त, लेकिन ख़तरनाक बहुत है, कहीं जाने चली गई इसके चक्कर में। तो अभी हम चलते हैं, जाते हैं मार्केट, लाते हैं वहाँ से क्या क्या लाना है हमें, फिर जाएंगे हम नीचे वाले एरिया में। तो फिर देखेंगे आगे क्या सीन क्या रहेगा। तो आप व्लॉग में बने रहो एंड तक, और चैनल को सब्सक्राइब करो। तो मिलते हैं आगे। तो लेवर हमने लाया, अभी जाते हैं रोटी लाने, लवास जिसको बोलते हैं। तो वो घर पर भी मिल सकता है, लेकिन यहाँ पर अच्छे मिलेंगे। तो जाते हैं अभी वो लाने, अभी थोड़ा दूर जाना है वो लाने के लिए। तो मिलते हैं आपसे वहीं पर। तो बाकी सारा सामान हमने ले लिया। अभी यहाँ से लेते हैं ऑयल की एक छोटी सी बोतल, तो बशारत भाई ले रहा है वो। तो सारा सामान हमने ले लिया, अभी हम चलते हैं घर। लेकिन उससे पहले आप देखो यहाँ पर ब्रिज का काम चल रहा है, एकदम मस्त ओपी कंडीशन का काम। तो देखो आप, तो ये सब ये जो इनको चेंज कर रहे हैं, नए लगा रहे हैं, ये हमारे नए गमले, ये नए गमले सही है। और यहाँ पर लगा भी लिए हैं। अभी इस वाले साइड से कर रहे हैं, बाद में इस वाले साइड से करेंगे। तो फाइनली हम लोग निकल गए हैं घर से, अब ना जाते हैं नीचे। और अभी हम पहुंच गए इस वाली लोकेशन पे यहाँ, और आदिल भाई आगे आगे चल रहा है बैग पैक करके। ये देखो आदिल भाई, बैग इतना भारी है, बोल नहीं सकता। लेकिन आज इसको सब कुछ खुद ही उठाना पड़ेगा और सब कुछ खुद करना पड़ेगा। लेकिन एक प्रॉब्लम हमें दही चाहिए थी चटनी के लिए, दही चाहिए थी, वो नहीं मिली। मतलब हर दिन तो मिलती है इस टाइम, लेकिन आज नहीं मिली, हमारी किस्मत ही ऐसी है। तो चलो अब निकलते हैं, अभी निकलते हैं जल्दी नीचे। तो मिलते हैं डायरेक्ट आपको वहीं पे। तब तक आप व्लॉग पे बने रहे और सब्सक्राइब करो जल्दी से। तो ये देखो चूल्हा आदिल भाई ने लगा लिया है, और हम पहुंच भी गए हैं यहाँ। देखो इस वाली लोकेशन पे हैं हम, और ये रहा हमारा चूल्हा। अब ना इसको जलाते हैं पहले, फिर करते हैं बाइक का काम, वो आपको भी दिखाएंगे। तब तक आप व्लॉग में बने रहे और चैनल को सब्सक्राइब करो जल्दी से। तो मिलते हैं।
यहाँ पर हमने आग वाग लगाई थी, लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो गई। एक तो हवा बहुत ज़्यादा तेज़ है और बारिश भी थोड़ी सी होने लगी, और अगर ये कंटिन्यू रहा तो प्रॉब्लम होगी बहुत ज़्यादा ख़तरनाक वाली। लेकिन आग अभी जल रही है एकदम फास्ट कंडीशन में। अभी कर भी क्या सकते हैं। जब हमने प्लान किया था, मतलब मार्केट जब गए थे, तब मौसम एकदम क्लियर था, ओपी। अभी देखते हैं। तो अभी देखो अब बशरत भाई क्या कर रहा है। तो बशरत भाई चटनी बना रहा है यहाँ पर। सही है। और बारिश भी गिर रही है बहुत ज़्यादा। तो अभी देखो, पहले इसको बॉयल करना है, फिर निकालना है, फिर काटना है, फिर तैयार फ्राई करना है इनको। मरता उसमें। तो अभी तो लगाते हैं इस पर लकड़ी। आप व्लॉग में बने रहो एंड तक, और चैनल को सब्सक्राइब करो प्लीज़। और देखो हम किस वाले एरिया में, अगर कोई पेड़ गिरा हम पर तो ख़त्म, पूरा खत्म। तो आप बने रहो व्लॉग में एंड तक। तो देखते हैं क्या सीन रहेगा आगे। वैसे भी इसे छोड़ कर तो नहीं जाएंगे। तो फाइनली इतनी सारी मेहनत करने के बाद ये हो गया है तैयार लिवर। लेकिन हमको लगता है उसने कम दिया, बहुत कम। हम लाते नहीं है घर वर के लिए, वो घर वाले लाते हैं। अगर लाना होता तो हमें लगता है उसने हमको लूटा, बहुत कम दिया हमें। आप कमेंट में बताओ ये कितने का केजी मिलता है। हमें नहीं पता है ये उसने, मतलब जो रेट मीट का है वो उसने इसका भी वही दिया। तो अभी पता नहीं हमको। तो अभी ये तैयार हो गया, और ये बशरत भाई ने तैयार किया है एक हाथ से। मस्त है बिल्कुल। अभी देखते। और ये रही चटनी। अभी थोड़ी और चटनी होती, लेकिन क्या करे, वो दही नहीं मिली हमको, तो इसलिए हमने फिर और प्याज नहीं लाए। ये भी रीज़न है। अभी बस थोड़ा हो गया है तैयार। अभी खाते हैं। आग एकदम हेवी है। लवासे कहाँ गए तूने? लवासे वो बैग में। अभी मैं रखता हूँ सब कुछ तैयार, फिर खाते हैं। तो अभी हमने ये सब खा लिया एकदम मस्त कंडीशन में। और अभी करते हैं यहाँ पर सब कुछ क्लोज। आग हमने बुझा ली, और देता हूँ मैं ये बशरत भाई को। ये उस पर लेकर जाएगा, फिर धोते हैं इन सबको, फिर करते हैं पैक, फिर निकलेंगे घर। तो मिलते हैं आपसे कुछ देर बाद। तो फाइनली हमने बर्तन जो है वो धो दिए हैं अपना। मैंने ही धोए सिर्फ। अच्छा, इसने धोए, मैं देख रहा था क्योंकि हाथ में लगी है, वरना मैं खुद ही धोता हूँ। तो अपना निकलते हैं घर की तरफ। ऊपर से मौसम की हालात ख़राब है, पता नहीं हम कैसे बचे। ऊपर से इतना ये गिर रहा था। ये थोड़े जो पेड़ की टहनियाँ थी वो गिर रही थी, लेकिन शुक्र है हमारे ऊपर कोई नहीं गिरी।
तो अपना जाते हैं घर, मिलते हैं डायरेक्ट घर पर और करते घर पे और करते हैं व्लॉग को वहीं पे चैनल को सब्सक्राइब करो। तो अभी हम पहुंच गए घर और अभी हम आए थे यहाँ पर थोड़ा घूमने के लिए, क्योंकि बारिश हो पड़ी थी तो इसलिए हम जल्दी से घर गए, फिर व्लॉग एंड नहीं किया क्योंकि टाइम नहीं मिला। तो अभी हम कर रहे हैं व्लॉग एंड, अभी बज रहे तकरीबन 7:30। तो करते हैं इस व्लॉग को एंड। उम्मीद है आपको हमारा व्लॉग पसंद आया। अगर आपको हमारा व्लॉग पसंद आया तो इसको लाइक शेयर और नीचे कमेंट में बताइए व्लॉग कैसा लगा आपको, और चैनल को सब्सक्राइब करो। जितने भी देखते हैं वीडियो सब्सक्राइब करो और वीडियो को शेयर, और शरद भाई भी बोल रहा है वीडियो को शेयर करो और अभी भी बोल रहा जल्दी से चैनल जल्द से। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।